नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारा चैनल में। आज एक नया वीडियो, नया टॉपिक, कॉमन कोल्ड या सर्दी जुकाम। ये क्या है, क्यों होता है, इसका बिहाइंड का पैथोफिजियोलॉजी क्या है, दवाइयों में क्या लेंगे या इससे फाइट कैसे करेंगे, पूरा बताएंगे। आप लास्ट तक बने रहेगा। जो कॉमन कोल्ड है ये एक वायरल डिजीज है। लगभग 200 से ऊपर वायरसेस आर रेस्पॉन्सिबल फॉर द कॉमन कोल्ड, जिनमें आपका कोरोना वायरस, राइनो वायरस आर प्लेइंग द मोस्ट इंपोर्टेंट रोल। ये आपका नाक, आपका थ्रोट, आपका लैरिंग्स, आपका फेरिंग्स, आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट करते हैं, इंक्लूडिंग साइनस। साइनस एक जो अंग है वो आपका नाक एंड आपका आंख के बीचों बीच उपस्थित है, जो लगभग उसका डिवाइडेशन इंटू 4। ये क्या आपका फ्रंटल, रिदमर्ड एंड मैक्सिलरी एंड स्पिनर साइनस। जब भी आपका इन्फ्लेमेशन एंड इन्फेक्शन इन द साइनस दैट कॉजेस साइनोसाइटिस, एंड जब आपका पैथोजन आपका बॉडी के अंदर जाएगा तो ये आपका जो थ्रोट है या आपका यूआरटीआई है ये इसको इन्फेक्ट करेगा, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कॉमन कोल्ड बोलते हैं आप। वैसे इसका लक्षण जो है वेरी कॉमन है। आपका गला बैठ जाना, बार बार छींके आना, आपसे नाक से पानी बहना, नाक बंद हो जाना, आपको फोरहेड में पेन होना, सर दुखना, आपको बुखार आना, खांसी होना, ये सब कॉमन चीजें हैं जो पाए जाते हैं। लेकिन ये होता क्यों है? ये आपका जो ऋतु का परिवर्तन, जैसे कि आपका समर से आपका रेनी सीजन में आना या रेनी सीजन से आपका विंटर में आना, ये इनमें से ज़्यादा आपको कोल्ड पाए जाएंगे इस कंडीशन में। नहीं तो जिन जिन में आपका इम्यूनिटी पावर कम है उनको हो जाता है आपका कॉमन कोल्ड। जिनको एलर्जीज है, अगर आपने वो वाला टॉपिक नहीं देखा है तो आप देख लेंगे, हमारा प्रीवियस वीडियो है, इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये एलर्जी कॉजेस कॉमन कोल्ड। और जो जो आपने मान लीजिए कि आपने ज़्यादा ठंडा पानी पी लिए, आपने कुछ लस्सी एक्स्ट्रा पी लिए, आपने एसी चला के सो गए रात में, ये सब आपका कॉमन कारण है जो आपका कॉमन कोल्ड होता है। दवाइयों में क्या लेंगे आप? जैसे कि आपके हिस्टामिन्स ब्लॉकर है, सेट्रिजिन, लिवोसेट्रिजिन। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप पहला दिन में यू शुड नॉट टेक एंटीबायोटिक्स ऑन द फर्स्ट डे ऑफ कोल्ड। आप ये रॉन्ग प्रैक्टिस है, आप कभी भी नहीं खाएंगे। आप पहले एंटी हिस्टामिन्स खाइए या एनएसआई ड्रग लीजिए। आप अगर इससे नहीं होता है तो आप नाजल ड्रॉप डालिए, जिसकी आपका जाइलोमेटाजोलिन है, ऑक्सीमेटाजोलिन है, प्लेन सलाइन नाजल ड्रॉप है, डाल सकते हैं। अगर इससे आपको राहत नहीं होता है यू शुड गो फॉर ए एंटीबायोटिक्स। आप सबसे सेफेस्ट है मैक्रोलाइड्स ग्रुप ऑफ ड्रग, एजिथ्रोमाइसिन, द ब्रांड ऑफ एजिथ्रल, एटीएम, अलग सारा ब्रांड आपको मिलेगा मार्केट में, लेकिन ये दो ब्रांड सबसे अच्छा चलता है। तो आप क्या लेंगे? एक तो लिवोसेट्रिजिन लेंगे, एक तो पैरास्टामोल लेंगे, एक तो आपका नाजल ड्रॉप लेंगे और एक आपका एजिथ्रोमाइसिन लेंगे। ये 4 ब्रांड खाएंगे आप 3 दिन में पूरा ठीक हो जाएंगे। इसका मेन जो थिंग है, इसका निवारण या इससे फाइट कैसे करेंगे। देखिए, आपको बहुत पानी पीना है। आप जिनको सर्दी जुकाम हुआ है उनसे दूर रहेंगे, और जिनको सर्दी हुआ है वो मास्क पहनेंगे, सोशल डिस्टेंस मेंटेन रखेंगे, ज़्यादा लोगों से मिलेंगे नहीं, क्योंकि वो उनका जो एयर ड्रॉपलेट्स है वो तो ज़्यादा फैलाएगा आपको वायरसेस। आप हल्दी वाला जो आपका मिल्क है उसमें हल्दी डालेंगे, जिंजर डालेंगे, आप ब्लैक पेपर डालेंगे, उसको पिएंगे, इससे आपका इम्यूनिटी बूस्टअप होगा। आप विटामिन सी लेंगे कंटिन्यूसली, आप विटामिन D3 लेंगे, आप जो आपका फ्रेश फ्रूट है खाएंगे, आप कुछ आपका ग्रीन वेजिटेबल खाएंगे, नहीं तो फिर आप तुलसी का ड्रॉप सेवन कर सकते हैं, आप अपना इम्यूनिटी बूस्टअप कर सकते हैं। ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आप करेंगे, जो आपका इम्यूनिटी बूस्ट होगा, इससे आपको हेल्प करेगा आपको कॉमन कोल्ड में। और जिन जिनको ज़्यादातर से कॉमन कोल्ड हो जाता है उनसे क्या होता है, उनसे आगे जाके ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, अलग सा डिजीज होता है। ये था कुछ चीज़ कॉमन कोल्ड। इससे आगे देखेंगे और एक नया वीडियो में। तब तक के लिए